नमस्कार। होम्योपैथ में एक खास दवा है जो आपकी श्वसन प्रणाली यानी कि आपको सांस लेने में कठिनाई हो रही है, आपका दम फूल रहा है, आपको अत्यधिक खांसी हो रही है, तो ऐसी स्थिति में आप जस्टिसिया क्यू का उपयोग कीजिए। आपको यह दवा काफ़ी लाभ देगा और आपके रेस्पिरेशन से संबंधित इन समस्याओं में आपको बहुत हद तक मदद देगा। आप इसके सेवन से बहुत अधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसको लेने की विधि यह है कि इसको 5 बूंद हल्के से गुनगुने पानी के साथ लीजिए। जस्टिसिया भारतीय बसा है। बसा आयुर्वेद की बहुत ही खास दवाओं में से एक है जिसका उपयोग खास करके खांसी, दम फूलने जैसे अन्य समस्याओं में सदियों से होता आ रहा है। तो आप जस्टिसिया का यूज़ कीजिए और अगर इसका ज़्यादा लाभ पाना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक चिकित्सक से इसकी राय लीजिए। आपको बहुत लाभ मिलने वाला है। धन्यवाद।